पारादीप रे किभଳି पूरापूरी स्थिति रही संपर्क में अधिक सूचना देउछन्ती आम प्रतिनिधि रमाकांत नायक। गतकाली सकाल पारादीप रे बुलबुल प्रभाव देखा मिलता बेले गत राति विलंबित राति पाखापाखि 2टा परठार ही वर्षार प्रकोप बढ़ी और पवन प्रकोप बढ़ी राति विभिन्न रकम शब्द एवं विभिन्न पशुपक्षी जमी आर्तचित्कार भाया शब्द आसी पवन बेग बहुत बढ़ी बस्ती पूरा खाँ खाँ लगुच बाहर को कहीं बाहरी ना निरापद दृष्टि कि आउ गोटे कथा जी कहवाई आज सकाल जहाँ देखा मिली चित्र पारादीप सहर विभिन्न स्थान में बड़ बड़ गच सब उपड़ी रास्ता उपर पड़ी गोटे स्थान आउ गोटे स्थान जा बर्तमान असंभव एक रकम हो पड़ी। तो बर्तमान देखा आम जो रास्ता बर्तमान जाऊँ विभिन्न रास्ता गलिकंदी जावा बेले देखिलु विभिन्न जगह रास्ता गछ पड़ी तेणु ये जो जिनस जो पवन बेग पाखापाखि निश्चित भाव में 100 टपिची तेणु जो आकलन कर 80 ରୁ 90 भितर रही कि पारादीप अधिक होती जेहेतु बर्तमान पिक आवर कहीपर बर्तमान पारादीप अतिक्रम करुच्ची बुलबुल। तो आम बर्तमान आम जो रास्तार आसवा बेले जड़े बाटई को भेटी तो सी केमी किपर भाव में बड़पड़िया कष्ट स्वीकार कर बर्तमान आसी से संपर्क बुझा भाई आप कौटू आसिले केमी देखते रास्ता चित्र कौन था केमी थे मु बड़पड़िया आसिली बड़पड़िया कबरखाना जावाई चाहती कबरखाना आसवा समय बहुत बड़ बड़ गछ सब पड़ी बड़पड़िया कबरखाना आसवा मत मिनिमम 8 घंटा 40 मिनिट पाखापाखि लगिगला एपटे कथा बाटर आम ये 5 मिनिट 10 मिनिट आसी पहुँचा कथा कि बुली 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 आसी ए पहुँचली बहुत गछ सब भांगिकी पड़ी रास्त तेणुक आम एंटायर टीम तो सब कटा जा कथा सब कटा ही ना तेणुक बहुत बुली बुली आसी न्यूज दौरा तो 70-80 किलोमीटर बेगे पवन हम बोली कि राति 2टा पर 100 टपी जाऊँगी जो हिसाब से पवन हो 100 टपी जाऊँगी निश्चित भाव में ये जो वर्षा कमी जाए पवन एवं लगातार भाव पवन हवा कमी जाए कि दुहा दुहा हो मझे मझे अति तीव्रतर हो पवन बेग। पारादीप मधुबन अंचल रमाकांत नायक टीवी। तेज सीधासलख दृश्य आपण देखिपुंट कि भाव में गछ उपुड़ी पड़ी पारादीप ये हूँ दृश्य एवं पवन बेग अधिक रोचे जहाँ आम प्रतिनिधि रमाकांत नायक बर्तमान आमको अधिक सूचना दौते वर्षा जारी रही जहाँ पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना मिली जे पारादीप रे सर्वाधिक वर्षा होती गतकाली राति 8टारू आज सकाळ पर्यंत प्राय 157 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड करा पारादीप रे एबे मध्य वर्षा जारी रही पवन बेग अधिक रही कहीं जो भाव में गछ गुड़िक उपुड़ी पड़ी रास्तार पड़ी गछ रास्ता अवरोध होती आप सीधासलख से दृश्य देखिपुंट पवन बेग केते थिबो सेथुरु आपण अनुमान करिपारुथिबे देखिपुंट जे किभଳି भाव में गछ उपुड़ी पड़ी पारादीप ए हूँ चित्र पारादीप रे वर्तमान समय पूरापूरी स्थिति बेहाल होची रास्तार वर्तमान समय पूरापूरी गछ पड़ी रही जड़े यात्री जहाँ कहते से रास्तार आसुले गछ किभଳି भाव में पड़ी से बखाणुले पवन बेग किभଳି भाव में धीरे धीरे बढ़िबार लगी पारादीप ये हूँ पारादीप दृश्य रास्तार किभଳି भाव में गछ पड़ी रास्ता ब्लॉक होती तार दृश्य आपण मैंने देखुंट एभली एक स्थितिर मुकाबला एनडीआरएफ और ड्राफ्ट टीम पूर्व जा स्थानीय अंचल में पहुंची यही दृश्य आप देखिपुंट गछ किभଳି भाव में पड़ी रास्ता पूरापूरी ब्लॉक होती पूर्व अरिंदम दास आम प्रतिनिधि आमको लगातार भाव में सेठारु सूचना दौरान रमाकांत नायक जहाँ सूचना दौते पवन बेग धीरे धीरे भयावह स्थिति को गति करुच्ची धीरे धीरे बढ़िबार लगी जहाँ कहला 60 ରୁ 70 80 यापर 90 किलोमीटर पर्यंत जाइपारे तार प्रभाव आप देखिपुंट किभଳି भाव में गछ गुड़िक भांगी पड़ी उपुड़ी पड़ी रास्ता उपरे पूरापूरी रास्ता ब्लॉक हो जाइए पारादीप ए दृश्य आपण मैंने देखिपुंट पारादीप तलिया अंचल अनेक लोक स्थानांतर करा बात्या आश्रयस्थल को।